नमस्कार भाइयों बहनों, आज हम बताएंगे आयुर्वेद से अचूक औषधि और आपके किचन में ही है, किचन की ही औषधि बताएंगे। इस समय सर्दी, खांसी, फ्लू, कोरोना जैसी बीमारियां देश में फैल रही हैं। हम लोग डर जाते हैं, डरने वाली बात भी है। आइए ऐसा उपाय बताएं जो हर व्यक्ति कर सकता है। 10 साल से ऊपर वाले, 10 साल से 20 साल तक के बच्चों को आधी चुटकी हींग का पाउडर, आधा चुटकी काला नमक, दोनों को शहद में मिला के चाटना है सुबह शाम। इसी प्रकार का कोरोना वायरस, सर्दी, खांसी चला जाएगा। दूसरा, 20 साल से ऊपर वालों के लिए एक चुटकी हींग का पाउडर, एक चुटकी काला नमक, दोनों को मिला के सुबह शाम चाटना है। किसी प्रकार का कोरोना वायरस चला जाएगा। और आपके पास कोरोना वायरस हो भी गया है तो 5 दिन तक सेवन करें, चला जाएगा। और नहीं है तो भी आपको हफ्ते में एक बार इसका उपयोग करना बहुत जरूरी है। कोई भी वायरस आपके पास नहीं आएगा। अचूक औषधि है, लाखों लोगों को हमने बताया है, लोगों को फायदा हुआ है। तो इस चीज को जरूर अपनाना है, इसको जरूर करें। धन्यवाद।